सारे दुख एक तरफ और रात के खाने का दुख अलग ही होता है कि क्या बनाया जाए। तो आज मैं जा रही हूँ दही फ्राई बनाने, जो कि मुझे बिल्कुल नहीं आती है, लेकिन मैंने वीडियोस देखी है। बहुत सिंपल रेसिपी है तो मैं बना लूँगी। तो अभी मैं जा रही हूँ दही फ्राई की तैयारी करने।